फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो फ्रेंड, आज मैं दिखाने जा रही हूँ अपना कमरबंद। ये देखिए, कमरबंद का ये जो छल्ला है ये बहुत ही ज़्यादा हैवी है और ये सिल्वर में है, आप देख सकते हैं। और इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। ये मेरी शादी के टाइम का है और आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन मैं ऊपर से दिखाती हूँ किस तरीके से है। अंदर जो है पिंक कलर का जो है डिज़ाइन किया गया है पिंक कलर से, और यहाँ पे देखिए बीच में इस तरीके से गोल सा डिज़ाइन है और इसे आप सिंगल भी कर सकते हैं। ये जो चैन आपको दिख रही है इसको निकाल सकते हैं आप, और ये बीच में आपको दिख रहा है इस तरीके का एक ये सिंगल छल्ला आप जो है कमर के किनारे पे जो है लगा सकते हैं। तो ये मैं इसी तरीके से जो है कभी कभी कर लेती थी, पर मैंने इसे जो है ज़्यादा पहना नहीं है। तो ये काफ़ी टाइम पुराना है, पर आपको देखने में जो है अभी नया सा दिख रहा होगा। तो ये देखिए, और यहाँ पे जो ये डिज़ाइन दे रखा है ये बिल्कुल पायल जैसा डिज़ाइन दे रखा है और यहाँ पे सभी जगह पे घुंघरू लगे हुए हैं और बहुत ही प्यारा लगता है ये डिज़ाइन। तो देखिए फ्रेंड, बहुत ही प्यारा है। तो ये चैन टाइप में 3 लेयर बनाई गई है, यहाँ पे ये देख सकते हैं आप। दूसरी साइड भी इसी तरीके से 3 लेयर बनाई गई है, ये देखिए फिर। तो आपको अच्छा लग रहा होगा देखने में। तो ये जब कभी फेस्टिवल होता है, कोई फंक्शन होता है तो पहन लेते हैं। और आजकल तो बहुत ही मतलब सिंपल वाले जो है कमरबंद चल गए हैं, तो ज़्यादातर लोग जो है आर्टिफिशियल पहनना पसंद करते हैं। तो ये भी डिज़ाइन बहुत प्यारा है। इसके अंदर जो डिज़ाइन बना हुआ है वो बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बना हुआ है। तो मैंने जो अपना थोड़ा सा जो है ये कलेक्शन है ये आपको दिखाने की कोशिश की है कमरबंद की। तो ये देखिए फ्रेंड, और अभी तक ये शाइन कर रहा है, आपको देखने से लग ही रहा होगा कितना ज़्यादा शाइन कर रहा है ये। तो ये देखिए फ्रेंड, और ये इसका जो है लटकाने वाला इस तरीके से जो है बना हुआ है। तीनों साइड में जो है फंसाने वाला लगा हुआ है, आसानी से जो है फंस जाता है ये। और इसका डिज़ाइन की बात करूँ तो मैं ये देखिए यहाँ पे सभी डिज़ाइन में आपको घुंघरू ज़रूर दिखेंगे। सब में जो है घुंघरू लगे हुए हैं। जब पहनते हैं तो इसमें बहुत ही अच्छी सी आवाज़ आती है घुंघरू की। तो ये देखिए फ्रेंड, सब में मैं दिखा देती हूँ। सब में जो है इस तरीके के घुंघरू जो है लगे हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। तो सभी में इसी तरह के जो है घुंघरू बंधे हुए हैं। और ये नीचे चैन में भी जो है इसी तरीके का जो है घुंघरू लगा हुआ है। ये घुंघरू बहुत ही आवाज़ करता है। जब हम इसे कमर में पहनते हैं ना तो इसमें ना बहुत ही जो है आवाज़ आती है, जैसे पायल की आवाज़ आती है वैसे ही जो इसमें आवाज़ आती है और अच्छा लगता है पहनने में। तो ज़्यादातर जो है गाँव में शादी होती है तो ये ज़्यादातर आपने देखा होगा महिलाओं को पहनते हुए। और इसका वेट भी थोड़ा सा हैवी है। तो आई होप फ्रेंड आपको पसंद आ रहा होगा ये। मेन इसका जो है बीच का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, यही है इसमें मेन कमरबंद के अंदर। अब मैं इसका जो है आपको साउंड जो है सुना देती हूँ।